कुछ ही देर में हम निकलते हैं दिल्ली के लिए। तो मिलते हैं दिल्ली। सो गाइस, दिल्ली से चले हुए हमको काफ़ी सारा टाइम हो चुका है और अब इस समय हो गई है सुबह। पूरी रात मैंने रिकॉर्डिंग नहीं करी है, सुबह हो गई है और हम कुछ ही देर में पहुंचने वाले हैं। हमने निजामुद्दीन क्रॉस कर दिया है और हम ऑन टाइम करीब 6 कुछ मिनट पर पहुंच जाएंगे दिल्ली में, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, ठीक है। और अगर पसंद आ रहा हो तो लाइक करना मत भूलना। इंदौर से दिल्ली की दूरी करीब थी 800 किलोमीटर के अराउंड और हमने इसको कवर कर लिया है 13 घंटे कुछ मिनट्स में। तो यहाँ पर अब हम दिल्ली के जो स्टेशन है NDLS, वहाँ पर पहुँच रहे हैं। अब धीरे धीरे करीब आ रहे हैं। ये एक्सटेंशन है स्टेशन का और हम कुछ ही देर में पहुँच जाएंगे। तो स्टेशन नया बना है, इंटरेस्टिंग है, तो देखो पूरा। दिल्ली में हम आ चुके हैं। इंदौर से कल सुबह चले थे और आज हम आ चुके हैं दिल्ली में। अब दिल्ली में मैंने होटल में चेक इन कर लिया है और थोड़ी देर बाद हम निकलेंगे घूमने के लिए। तो इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।